Hey friends, I'm Professor Vayam Khan and this is the part 5 of unit number 2 of subject materials and metallurgy, and we are studying in unit number 2 we are studying phase diagrams. So we have studied the types of phase diagrams, and in today's video we'll study what do you mean by lever rule, what are the various things involved with the lever rule, and how to use this lever rule for finding the phases in a binary system for a specific temperature and specific composition. Okay, now we have seen isomorphous type of phase diagram. In isomorphous phase diagram, the diagram is seen, or it looks like a loop. Okay, so starting from here, then coming here, then coming back to this point, so it looks like a loop in a isomorphous system. Okay, now suppose this is a typical type of isomorphous system for metal A and metal B. So we are drawing this diagram for two different metals. Okay, now on the x-axis will be having weight percentage of element B, and on your y-axis will be having temperature in degree Celsius. Okay, now this diagram, if you see this diagram, this specific point is the melting point of element A, and this specific point is the melting point of element B. Since these two points are melting points for metal A and metal B respectively, if we connect it with a specific line or with a particular curve, then that particular curve will represent the liquidus curve or the liquidus line, because above this line, above this curve, all the metal which is present in this alloy system is in the liquid form. It will be in a liquid form, and if you connect it with this curve, this specific curve which is below it, so this specific curve will be called as solidus curve, because below this curve all the metal there is in this alloy system is in the solid state or is in solid phase. So this one, the above curve is your liquidus curve, the below curve is your solidus curve, below that solidus curve all the metal is in solid state, and above it all the metal is in liquid state. Okay, and in between these two curves, whatever alloy is there, it is in liquid as well as solid state. Okay, so both the states, both the phases can be seen in between these two lines. Okay, so this portion is your liquid plus solid. Okay, now let us come to the lever rule. Now what is the purpose of lever rule? Now lever rule is used to find amounts, it is used to find amounts of phases in a binary system. Whenever I'm saying binary, that means there will be two metals involved in this alloying system. So there will be only two metals involved in this alloying system. So that means it's a binary system. Now it is used, this lever rule is used to find the amount of phases in a binary system at a specific temperature and at a specific composition. हम इस लीवर रूल का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पे और एक स्पेसिफिक कंपोजिशन पे हमारे अलॉइंग सिस्टम में, जो कि एक बाइनरी टाइप ऑफ सिस्टम है, इस बाइनरी सिस्टम में हमारे अमाउंट ऑफ फेजेस कितनी प्रेजेंट है ये कैलकुलेट करने की। जब मैं बोल रहा हूं अमाउंट ऑफ फेजेस, ओके, अमाउंट ऑफ फेजेस मतलब क्या रहेगा, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इफ आई टेक दिस टेम्परेचर टी, अगर मैं इस टेम्परेचर टी को लू यहां पर और इस कंपोजिशन जेड परसेंट को अगर मैं कंसिडर करूं, तो इस टेम्परेचर टी की लाइन अगर मैं ड्रॉ करता हूं तो वो लाइन यहां पर और यहां पर इंटरसेक्ट करेगी इस लूप को,
एंड इट विल लुक लाइक दिस, ऐसी वो पास होगी। और इस z परसेंटेज पे अगर मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, मतलब z परसेंट ऑफ b पे अगर मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ अमाउंट ऑफ फेजेस, तो वो कुछ इस तरीके से वर्टिकली जाएगी और वो यहाँ पर इंटरसेक्ट होगी। तो मैं इस स्पेसिफिक टेम्परेचर और इस स्पेसिफिक कंपोजिशन पे, मतलब इस पॉइंट पे पता करना चाहता हूँ कि कौन सी फेजेस कितने अमाउंट में यहाँ पर प्रेजेंट है। कौन सी फेजेस अगर मैं आपको बताऊँ, तो यहाँ पर कौन सी फेजेस है, यहाँ पर है लिक्विड और सॉलिड। तो हम ये लिक्विड कितना है और ये सॉलिड कितना है ये फाइंड आउट करेंगे विद द हेल्प ऑफ दिस लीवर रूल। ओके, अब ये क्यों फाइंड आउट करना है, टू फाइंड आउट द अमाउंट ऑफ ए और टू फाइंड आउट द अमाउंट ऑफ बी। लिक्विड में ए कितना है, लिक्विड में बी कितना है, सॉलिड में ए कितना है, सॉलिड में बी कितना है, ये फाइंड आउट करना और ये फेजेस फाइंड आउट करना, इसके लिए हमको लगता है ये लीवर रूल। ओके, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब एट ए स्पेसिफिक टेम्परेचर टी एंड कंपोजिशन जेड, द फेजेस विच आर प्रेजेंट इन दिस आइसोमॉर्फस सिस्टम आर नंबर वन लिक्विड एंड नंबर टू इज सॉलिड। सो यहां पर जो फेजेस प्रेजेंट है, एक है लिक्विड और दूसरी है सॉलिड। अब लिक्विड कितना परसेंट है या उसका अमाउंट कितना है और सॉलिड कितना परसेंट है या उसका अमाउंट कितना है, ये फाइंड आउट करेंगे हम लीवर रूल से। से सपोज जो जो सॉलिड है, से अमाउंट ऑफ सॉलिड, मतलब सॉलिड फेज का अमाउंट जो है, इट इज रिप्रेजेंटेड बाय एस। ओके, एंड अमाउंट ऑफ लिक्विड इज रिप्रेजेंटेड बाय एल। ओके, एंड नाउ इफ यू कंसीडर एल प्लस एस इज इक्वल्स टू वन, मतलब लिक्विड प्लस सॉलिड मिलाकर एक यूनिट होता है, सो योर लिक्विड विल बी वन माइनस एस। ओके, बिकॉज एल प्लस एस इज इक्वल्स टू वन, सो योर एल विल बी वन माइनस एस, सो अमाउंट ऑफ लिक्विड विल बी इक्वल टू वन माइनस सॉलिड। मतलब एक में से सॉलिड का अमाउंट अगर आप माइनस कर दो तो मुझे लिक्विड का अमाउंट पता चल जाएगा। ओके, सो अगर मैं कोई भी एक लिक्विड या कोई भी मतलब कोई भी लिक्विड या कोई भी सॉलिड का अगर अमाउंट फाइंड आउट करता हूं यहां पर इस स्पेसिफिक टेम्परेचर कंपोजिशन पे, तो मुझे दूसरा जो फेज है उसका अमाउंट ऑटोमेटिकली इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते आएगा। नाउ अब आगे का फॉर्मूला देखते हैं। अब ये जो लिक्विड है, ये लिक्विड इट इज अ मिक्सचर ऑफ ए एंड बी बिकॉज इट्स एन अलॉय, ये अलॉय सिस्टम हम स्टडी कर रहे हैं। साथ ही साथ में जो भी सॉलिड रहेगा इट विल ऑल्सो बी अ मिक्सचर ऑफ ए एंड बी, उसमें भी कुछ अमाउंट ए और बी रहेगा। बहरहाल बट दिस लिक्विड और ये जो लिक्विड रहेगा इसमें जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, मतलब ए और बी, ये दोनों भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स कैसे स्टेट में रहेंगे, लिक्विड स्टेट में। और ये जो टोटल सॉलिड रहेगा इसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स रहेंगे वो दोनों भी कैसे रहेंगे, सॉलिड स्टेट में प्रेजेंट रहेंगे। ओके, बट दिस एल, व्हेनेवर आई एम सेइंग एल और व्हेनेवर आई एम सेइंग एस, इट मींस इट इज अ मिक्सचर ऑफ ए एंड बी। ओके, सो अगर इस सॉलिड में ए और बी प्रेजेंट है और अगर मैं इस मिक्सचर का ए का अमाउंट अगर पता कर लेता हूं, मतलब इसमें ए कितना है और इसमें बी कितना है, ये अगर मैं पता कर लेता हूं, तो मुझे अमाउंट ऑफ जो सॉलिड है एक स्पेसिफिक टेम्परेचर और कंपोजिशन पे मुझे पता चल सकता है। ओके, सो अमाउंट ऑफ बी, जो बी है टोटल बी, अब इस पूरे अलॉय सिस्टम में जो टोटल अमाउंट ऑफ बी है, ओके, वॉट एवर अमाउंट ऑफ बी देर इज, इट इज इन अ सॉलिड, बी जो सॉलिड में प्रेजेंट है प्लस बी जो लिक्विड में प्रेजेंट है, बराबर है। सो टोटल अमाउंट ऑफ बी जो भी रहेगा पूरे सिस्टम में, इट विल बी इक्वल टू जो बी सॉलिड में प्रेजेंट है और जो बी लिक्विड में प्रेजेंट है। ओके, सो देयरफॉर अलॉय, ओके, अमाउंट ऑफ बी इन अलॉय इज इक्वल्स टू अमाउंट ऑफ बी इन सॉलिड फेज एंड प्लस अमाउंट ऑफ बी इन लिक्विड फेज। लिक्विड फेज में जो बी है और सॉलिड फेज में जो बी है उसको अगर आप ऐड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा टोटल अमाउंट ऑफ बी। ओके, नाउ अमाउंट ऑफ बी इन एनी फेज आइदर लिक्विड और सॉलिड इज इक्वल्स टू
अमाउंट ऑफ फेज, मतलब जो फेज रहेगी लिक्विड फेज रहेगी या सॉलिड फेज रहेगी, मल्टीप्लाइड बाय इट्स कंपोजिशन इन टर्म्स ऑफ बी. ओके, नाउ व्हेन आई से इट्स कंपोजिशन इन टर्म्स ऑफ बी, ओके, और व्हेन आई से अमाउंट ऑफ फेज आइदर लिक्विड और सॉलिड, ओके, सो ये कैसे हम फाइंड आउट करेंगे. देखो मैंने यहां पर टी टेम्परेचर पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की है विच इज इंटरसेक्टिंग दिस आइसोमॉर्फस लूप एट सी एंड डी. ओके, अब ये सी के ऊपर जो भी पार्ट है वो कौन सा है, लिक्विड है, और इस डी के नीचे जो भी पार्ट है वो कौन सा है, सॉलिड है, ये हमको पता है, और इस सी और डी के बीच में जो भी पार्ट है इट इज लिक्विड प्लस सॉलिड, ये भी हमको पता है. ओके, नाउ एट दिस टेम्परेचर टी एंड कंपोजिशन, ओके, एट दिस टेम्परेचर द कंपोजिशन ऑफ सॉलिड इज गिवन बाय डी, क्योंकि इस स्पेसिफिक टेम्परेचर पे अगर मैं सॉलिड ढूंढता हूं, उसका कंपोजिशन ढूंढता हूं, सो दैट कंपोजिशन इज गिवन बाय दिस पॉइंट डी. इस पॉइंट डी से मुझे सॉलिड का जो कंपोजिशन है, मतलब सॉलिड का जो परसेंटेज है, वो पता चलता है. सो दिस डी रिप्रेजेंट्स द कंपोजिशन ऑफ सॉलिड, ओके, एट टेम्परेचर टी. सिमिलरली दिस सी is on the left side and is representing the composition of liquid at temperature T. जो liquid है उसका percentage कितना है, उसका composition कितना है, it is represented by C. So C represents the composition of liquid at T. D represents the composition of solid at temperature. Now you know its composition in terms of B. हमको composition in terms of B पता है. And amount of phases को हमने कैसे represent किया है? The amount of phases are represented by S and 1 minus S. So let us go ahead. आगे जाते हैं. So therefore, if you want to find the amount of B in phase, say amount of B in phase, हमको फाइंड आउट करना है. सो इट विल बी फाउंड विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला. सो से दिस इज जेड. सो जेड विल बी इक्वल टू अमाउंट ऑफ फेज मल्टीप्लाइड बाय इट्स कंपोजिशन इन टर्म्स ऑफ बी मल्टीप्लाइड एस. एस क्या है, क्या रिप्रेजेंट करता है एस? एस इज नथिंग बट योर अमाउंट ऑफ फेज. इट इज इन टर्म्स ऑफ, यस इट इज इन टर्म्स ऑफ, सो वी सॉरी S is your amount of solid phase. D is the composition of B in terms of solid. Okay, D S multiplied by D plus, since there is only not solid, okay, सिर्फ solid है क्या यहां पर? नहीं, liquid भी है. So liquid, so amount of liquid given by L multiplied by its composition in terms of B is given by C, मतलब ये लिक्विड का कंपोजिशन बताता है, ये सॉलिड का कंपोजिशन बताता है, तो इसको सिंपली मल्टीप्लाई करो सॉलिड से, इसको सिंपली मल्टीप्लाई करो लिक्विड से, एंड यू विल गेट द टोटल अमाउंट ऑफ योर बी इन फेज, ओके, और अमाउंट ऑफ बी इन योर अलॉय. सो दिस एस मल्टीप्लाइड बाय डी विल बी एस डी. This L will be replaced by 1 minus S, क्योंकि यहां पर 1 minus S हमने ये किया है, assume किया है. So 1 minus S multiplied by C. So this will be SD. Okay. So minus C minus your SC. Okay. So अगर मैं इसको calculate करता हूं, this will be plus here. SD plus C minus SC. अगर मैं इस सी को लेफ्ट हैंड साइड में लाता हूं, सो जेड माइनस सी विल बी इक्वल टू एस, एंड अगर मैं इसमें से एस डी में से और एस सी में से अगर मैं एस कॉमन निकालता हूं, तो इट विल बी सॉलिड फेज मल्टीप्लाइड बाय डी माइनस सी. और मैं क्या फाइंड आउट कर रहा हूं, आई एम फाइंडिंग द अमाउंट ऑफ फेज. मैं क्या फाइंड आउट कर रहा हूं, आई एम फाइंडिंग अमाउंट ऑफ फेज. सो मैं इस पूरे इक्वेशन को इन टर्म्स ऑफ अमाउंट ऑफ फेज में क्या करता हूं, कन्वर्ट करता हूं. तो इसके लिए मुझे ये s एज इट इज रखना है, दिस d माइनस सी
will go in the denominator. So z minus c divided by d minus c. अब ये z माइनस सी क्या फंडा है और ये d माइनस सी क्या फंडा है? देखो ये परसेंटेजेस है, ये अमाउंट्स है. ओके, सो जब मैं बोलता हूं z माइनस सी, तो ये z कहां पर है इस ग्राफ में? z यहां पर है. z को सिमिलर पॉइंट कौन सा है? f. सो f माइनस सी. अगर मैं z की वैल्यू रखता हूं 6 और c की वैल्यू रखता हूं 4, सो ये z माइनस सी क्या मिलेगा मुझे? 6 माइनस 4. ओके, इट विल बी इक्वल टू. So, इस तरीके से मैं अमाउंट ऑफ फेस फाइंड आउट कर सकता हूं. ओके, सो दिस z विल बी रिप्लेस्ड बाय f एंड इट विल बी इक्वल टू f माइनस c. सो ये f माइनस c यहां पर आ गया. सिमिलरली दूसरा है d माइनस c. सो ये d में से इस c को माइनस करना है. सो d माइनस c. एंड नाउ इफ आई कंसिडर दिस होल लाइन c f d, इस पूरी लाइन को अगर मैं कंसिडर करता हूं, तो मुझे दिखता है कि सॉलिड फेज जो है वो कैसा मैं फाइंड आउट कर सकता हूं. आई कैन फाइंड आउट विद द हेल्प ऑफ दिस एफ सी लाइन. मतलब ये एफ सी लाइन कितना है वो डिवाइडेड बाय टोटल लाइन. ओके, सो इसको मैं बोलता हूं आर्म लेंथ सी एफ. आर्म लेंथ सी एफ डिवाइडेड बाय आर्म लेंथ सी डी. ओके, आर्म लेंथ सी डी. तो आगे और बढ़ते हैं, तब तक मैं ये लिखता हूं. ओके okay, S is equals to arm length CF divided by arm length CD. So arm length CF, or you can call it FC. Okay, this CF divided by the whole length CD. So amount of solid, अगर मैं solid को find out करना चाह रहा हूं, तो मुझे क्या करना पड़ रहा है? इस CF को divide करना पड़ रहा है मेरे total length CD से. ओके, इसका मतलब क्या है? सॉलिड किस साइड में है, किस पोर्शन में सॉलिड है? सॉलिड इज प्रेजेंट इन दिस पोर्शन, इस नीचे वाले. इस डी का रिप्रेजेंटेशन क्या है? डी क्या रिप्रेजेंट करता है? इट रिप्रेजेंट्स द कंपोजिशन ऑफ योर सॉलिड. सॉलिड का कंपोजिशन रिप्रेजेंट करता है. ये सी क्या रिप्रेजेंट करता है? इट रिप्रेजेंट्स कंपोजिशन ऑफ लिक्विड. सो दैट मीन्स माय सॉलिड इज प्रेजेंट ऑन दिस साइड और ऑन दिस एंड. इस लाइन के इस एंड पर मेरा सॉलिड प्रेजेंट है, ये मुझे पता है. सो दैट्स व्हाई अगर मैं आर्म लेंथ सी एफ को इस सॉलिड पोर्शन से कंपेयर करता हूं, इट इज ऑन द अपोजिट साइड. ये इस पोर्शन के, इस पॉइंट के किस साइड में है? अपोजिट है. ओके, सो दैट्स व्हाई इस सॉलिड अमाउंट को फाइंड आउट करने के लिए, टू फाइंड आउट द सॉलिड अमाउंट, वी हैव टू टेक द अपोजिट लेंथ ऑफ आर्म. इस सॉलिड से अपोजिट जो आर्म रहेगा उसकी लेंथ को मुझे क्या करना है? फाइंड आउट करना है एंड डिवाइड इट बाय टोटल लेंथ ऑफ दैट आर्म. उस टोटल लेंथ से क्या करो? उसको डिवाइड करो. ओके, ये पूरा जो चीज है ये कैसे फंक्शन करता है? इट फंक्शंस लाइक अ सी सॉ. सी सॉ आपने देखा होगा, छोटे बच्चे खेलते हैं, एक दूसरे एंड पर बैठा रहता है, एक एंड पर बैठा रहता है, वो ऊपर नीचे एक दूसरे के साथ खेलते हैं. सी सॉ जिसको बोलते हैं. सो इट इज लाइक अ सी सॉ और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज टाई लाइन. ये जो लाइन है, इस लाइन को हम टाई लाइन बोलते हैं. इस लाइन को मैं अगर यहां पर रिप्रेजेंट करूं, यहां पर अगर आपको बताऊं, तो ये जो ये सीढ़ी पूरी लाइन है, इसके एक एंड पे लिक्विड प्रेजेंट है, दूसरे एंड पे सॉलिड प्रेजेंट है. ओके, और इसके बीच में जो पॉइंट है वो है पॉइंट एफ. सो दिस पॉइंट एफ इट एक्ट्स एज ए फलक्रम. फलक्रम के जैसा वो काम करता है. मतलब अगर मैं इधर फोर्स अप्लाई करूंगा तो ये ऊपर जाएगा, अगर इधर फोर्स अप्लाई करूंगा तो ये ऊपर जाएगा. आपको वो जो मैकेनिज्म है वो चीज पता है आपको. सो दिस एक्ट, दिस लाइन सीडी एक्ट्स एज अ टाई लाइन और इट इज आल्सो कॉल्ड एज लिवर लाइन. ओके, एंड दिस एफ इट एक्ट्स एज ए फलक्रम. ये फलक्रम के जैसा काम करता है. सो इन ऑर्डर टू फाइंड दिस अमाउंट ऑफ सॉलिड, इस सॉलिड के अमाउंट को फाइंड आउट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है? इस सॉलिड के अपोजिट वाला आर्म को डिवाइड करना पड़ता है टोटल आर्म से. सो सॉलिड इज ऑन दिस साइड, इसके अपोजिट वाला आर्म इज CF. सो डिवाइड दिस CF बाय द टोटल लाइन या फिर टोटल आर्म. ओके, तो मुझे मिलता है अमाउंट ऑफ सॉलिड. ओके, सिमिलरली अगर मुझे लिक्विड फाइंड आउट करना है, सो इसके अपोजिट वाला आर्म, इसके अपोजिट वाला आर्म क्या है? FD है, डिवाइडेड बाय द
टोटल लेंथ ऑफ आर्म। सो जो भी सॉलिड या जो भी लिक्विड मुझे फाइंड आउट करना है अमाउंट, सो जब मुझे लिक्विड फाइंड आउट करना है तो मुझे क्या करना है, इस अपोजिट आर्म को कंसिडर करना है। ओके इस अपोजिट आर्म को कंसिडर करते वक्त जब मैं इस पोर्शन को देखता हूं तो ये पोर्शन जो है तो मुझे एक लीवर के जैसा फंक्शन करते हुआ नजर आता है। मतलब अगर मैं इस लीवर को, इस लिक्विड को अगर नीचे करूंगा, इस लिक्विड वाले लीवर को अगर नीचे करूंगा तो ये इसके ऊपर एफडी के ऊपर क्या होगा, उसका इंपैक्ट गिरेगा। तो ये बन जाता है अपोजिट आर्म, ये बन जाता है आपका लीवर आर्म। ठीक है, सिमिलरली जब मुझे सॉलिड करना है तो इस सॉलिड के आर्म को अगर इस पोर्शन को अगर पकड़ के मैं नीचे करूं तो ये पोर्शन ऊपर आएगा। इसका मतलब क्या है कि ये है इसका अपोजिट आर्म, दिस इज योर लीवर आर्म। सो दिस टाई लाइन और दिस लाइन एक्ट्स एज ए लीवर टू फाइंड आउट द अमाउंट ऑफ लिक्विड एंड सॉलिड। सो लिक्विड फाइंड आउट करना है उसके अपोजिट आर्म डिवाइडेड बाय टोटल लेंथ, सॉलिड फाइंड आउट करना है तो सॉलिड के अपोजिट वाला आर्म डिवाइडेड बाय टोटल लाइन। सो दैट्स व्हाई यहां पर अमाउंट ऑफ सॉलिड इज गिवन बाय अपोजिट लेंथ ऑफ आर्म डिवाइडेड बाय टोटल लेंथ ऑफ आर्म। अपोजिट लेंथ क्या है, सी एफ है, टोटल लेंथ क्या है, सी डी है। सो यही चीज अगर मैं लिक्विड के फॉर्मूले में डालू, मतलब लिक्विड का फॉर्मूला क्या है, 1 माइनस एस। सो 1 माइनस एस, एस कितना है, आर्म सी एफ डिवाइडेड बाय सी डी, इट विल बी इक्वल टू, ये सी डी इधर आ जाएगा, सी डी माइनस सी एफ डिवाइडेड बाय सी डी। सो सी डी माइनस सी एफ क्या बचेगा, एफ डी बचेगा। सो आर्म एफ डी डिवाइडेड बाय आर्म सी डी। सो योर अमाउंट ऑफ लिक्विड विल बी इक्वल टू अपोजिट लेंथ ऑफ आर्म। एफ डी क्या है, लिक्विड का अपोजिट है, एफ डी इज अपोजिट ऑफ लिक्विड। सो लिक्विड के अपोजिट वाला आर्म है, सो अपोजिट लेंथ ऑफ आर्म डिवाइडेड बाय टोटल लेंथ ऑफ आर्म। ओके सो जब भी मुझे कोई अमाउंट फाइंड आउट करना है किसी बाइनरी सिस्टम में तो उस बाइनरी सिस्टम को ये फुलक्रम लगेगा और उसके अपोजिट आर्म की लेंथ और टोटल आर्म की लेंथ लगेगी। ओके सो हेंस सो अमाउंट ऑफ सॉलिड डिवाइडेड बाय अमाउंट ऑफ लिक्विड एल बाय एस, अगर मैं एस बाय एल करता हूं तो आर्म सी एफ डिवाइडेड बाय आर्म सी डी होल डिवाइडेड बाय आर्म एफ डी डिवाइडेड बाय सी डी। सो ये सी डी सी डी कैंसिल हो जाएगा एंड इट विल बी इक्वल टू आर्म सी एफ डिवाइडेड बाय आर्म एफ डी। ओके सो दैट मीन्स दिस लाइन सी डी, टाई लाइन सी डी एक्ट्स एज ए लीवर आर्म एंड पॉइंट एफ इट एक्ट्स एज ए फुलक्रम। ओके एंड इट इज कॉल्ड एज लीवर आर्म प्रिंसिपल और इट इज ऑल्सो नोन एज लीवर रूल। ओके नाउ दिस, इफ दिस इज सिंप्लीफाइड, अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूं, इस लास्ट वाले इक्वेशन को अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं, सो देयरफॉर अमाउंट ऑफ सॉलिड मल्टीप्लाइड बाय इट्स लीवर आर्म will be equal to amount of liquid multiplied by its lever arm. Okay, so in this way we are done with the lever rule. It is very important, it could be asked in your examination for say 6 to 7 marks, 6 se 7 marks ke liye ye pucha ja sakta hai. Kabhi bhi dhyan mein rakhna ki jo लाइन हम टेम्परेचर लाइन और जो कंपोजिशन की लाइन बनाते हैं इससे एक टाई लाइन तैयार होती है। इस टाई लाइन पे ये फुलक्रम एफ है, जो एफ है जो फुलक्रम के जैसा काम करता है। अगर इसके एक साइड में लिक्विड और दूसरे साइड में अगर सॉलिड रखा जाए तो जो भी अमाउंट फाइंड आउट करना है, मतलब अगर मुझे एस फाइंड आउट करना है तो इसके अपोजिट आर्म को डिवाइड करना है टोटल आर्म से, तो हमको अमाउंट ऑफ जो सॉलिड है वो मिल जाएगा। सिमिलरली अगर मुझे लिक्विड फाइंड आउट करना है तो इसके अपोजिट आर्म को लो और उसको डिवाइड करो टोटल आर्म से, सो इट विल गिव अस द अमाउंट ऑफ लिक्विड और अमाउंट ऑफ सॉलिड। ओके सो दैट इज इट, थैंक यू।